about the paging scheme of the last time, and we have started with the paging scheme with some of the disadvantages of the segmentation. We have seen that when we are adjusting the segments, different segments in the different portion of the memory, when the program gets completed, those portion of the memories get free and the holes are created. In those holes, the new process, the segments of the new process will get accommodated. The segment of the new process may not be of the same size as that of the previous process which has just completed. So the small holes will be created, and there will be several small holes in the entire memory system, and this amounts to the fragmentation. The only way that this fragmentation can be removed is the compaction. We already have seen that the compaction is a very costly job. When the compaction is done, the CPU is so very busy that it is not able to do any other job. So just because we do not want the fragmentations to take place, we do not want the memory to, we do not want the processor to get busy in the work of the compaction. So we have thought of a scheme wherein there is no fragmentation at all. So that scheme actually is the paging. Here in the paging scheme, we are saying that there is a process. We divide the process in the equal size chunk. Let's say we have a process of, let's say, 100 bytes. So what we have thought of dividing the process into 20 bytes chunks. Okay, so each of the chunk of the process is of 20 bytes each. So there will be five different chunks. The main memory is also divided into the same size chunks. Okay, main memory is also divided into the same size chunks. All these chunk of the process will get accommodated in some portion of the memory. In some portion of the memory, since they are getting fitted into some slot of the same size in the main memory, there will be no fragmentation. Okay, the size, what we are saying, that if we have a process, the chunks of the process are known as the pages, and the same size chunks in the main memory is referred to as the frames, and these pages will get fitted in the frames. Since the size of the frame page and the size of the frame is exactly the same, there will be no fragmentation at all. Okay, so we have seen with an example also, some kind of this example. Yeah, it's from physics, but discuss kar lete hain is example ko. Let's say we have a process, and let's say the process has 32 bytes, or process ki jo size hai wo 32 bytes hai. But we are saying that we will be creating a page of 4 byte each. So size of each of the page is 4 byte. So 4 byte is this, 4 byte is this, 4 byte is this, and so on and so forth. Each of the page of the process will be of 4 bytes each. Okay, so we can number these pages 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. So this is the number of page or identification of the page through the page number, and in each of the page there are the bytes. So what are the, what will be the byte numbers? Byte numbers will be 0, 1. I'm not finding the space, so I'm writing like this: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. I should have written it vertically because there is no space, so I'm writing it horizontally: 12, 13, 14, and 15, 16, 17, 18, and 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, and 31. So these are the byte numbers. Okay, now these pages are going to get accommodated in some portion of the memory. Let's say the main memory is of 128 bytes. If the main memory is of 128 byte and we are creating the frames of 4 byte each, so this frame will be 4 byte, this frame will be 4 byte, this frame will be 4 byte. Similarly, all the page frames will be of 4 byte each. If you number the frame, this is 0 number frame, this is first frame, 2 number frame, 3 number frame, 4 number frame, 5, 6, 7, 8, 9, and so on and so forth. This will be
How many frames will be there according to you? According to your calculation, how many frames will be there here? The size of the main memory is 128 byte. Okay. And size of each of the frame is 4 byte. Then how many frames will be there? Anyone please let me know? 32. Yes, there will be 32 frames because we have divided the 128 byte memory in the 4 byte chunks. So the number of frames here will be 128 divided by 4. That means 32. So the last number or the number of the last frame will be 31. So we are going to accommodate these pages in the frames. So let's say 0 number frame goes to 9 number frame. Okay, so in 9 number we have 0, 1, 2, 3 byte. In the 1 number page goes to, let's say, 4 number frame. So byte number 4, 5, 6, 7 is here. This 2 number page is going to, let's say, 0 number frame. So byte number 8, 9, 10, 11 is here. Let's say 3 number page is going to 7 number frame. So byte number 12, 13, 14, 15 is here. Then let's say 4 number frame is going to 31 number. 4 number page is going to 31 number frame. So this is 16, 17, 18 and 19. Let's say 5 number frame is going to 1 number frame. 20, 21, 22 and 23. 6 number frame is, let's say, going to 5 number frame. So byte number 24, 25, 26, 27. Now finally the page number 7 is going to, let's say, 2 number frame. So 28, 29, 30 and 31. Okay, so we have accommodated the pages in the frames. You can see that there is no wastage of the memory at all. Fine. Now, when we have to execute the process, the execution of the process will require ki hum kisi ek byte ko refer karein, aur jis byte ko hum refer karenge wo 0, 4, 5, 6, 7 is jaisa byte hoga. Aur hum janna chahenge ki hamari byte main memory ke kis location mein store hai. Theek hai? मेन मेमोरी के किस लोकेशन में मेरी बाइट स्टोर है ये हम जानना चाहेंगे. इस जानकारी के लिए मेरे पास एक मैपिंग फंक्शन होना चाहिए और वो जो मैपिंग फंक्शन है वो हमें मुझे ये बताएगा कि मेरा कौन सा बाइट मेन मेमोरी के सॉरी मेरा कौन सा पेज मेन मेमोरी के किस फ्रेम में एडजस्टेड है. तभी तो मैं ये फाइंड आउट कर पाऊंगा कि एग्जैक्ट मेमोरी लोकेशन क्या है मेरे रिक्वायर्ड इंस्ट्रक्शन की. सो मैपिंग के लिए मैं क्या करता हूँ, एक टेबल बनाता हूँ. ओके, आई ड्रॉ अ टेबल. And this table will contain two information. One is the page number and another one is the frame number. So this is the least information that the page table can contain or page map table can contain. So aap apne visibility ke hisab se mujhe bataiye ki page number 0 ko maine kis frame mein adjust kiya hai. Please tell me page number 0 ko maine kis frame mein adjust kiya hai. 9 mein. ओके, पेज नंबर 1 को मैंने कहाँ एडजस्ट किया है? 4 में. पेज नंबर 2 को मैंने कहाँ एडजस्ट किया है? वेयर हैज द ओके. पेज नंबर 3 को कहाँ एडजस्ट किया? 7. पेज नंबर 4 को 31. फाइन. और पेज नंबर 5 को 1 वन में. पेज नंबर 6 को 5 पे. और पेज नंबर 7 को 2. ओके, नाउ सी वी हैव अ मैपिंग इंफॉर्मेशन आल्सो. लेट्स से मैं अपने प्रोसेस को स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है, मेरा एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो रहा है. तो मान लेता हूँ मैं कि जब भी मैं प्रोसेस को स्टार्ट करूंगा तो सबसे पहले 0 नंबर इंस्ट्रक्शन मुझे एग्जीक्यूट कराना होगा. ये 0 नंबर, ठीक है. 0 नंबर इंस्ट्रक्शन को क्या मैं ऐसा कह सकता हूं कि ये पेज नंबर 0 का इंस्ट्रक्शन नंबर 0 है? कैन आई से दिस? पेज नंबर 0 का इंस्ट्रक्शन नंबर 0. ओके,
तो इसके अकॉर्डिंग मुझे ये कहाँ जाना पड़ेगा, पेज टेबल पे जाना पड़ेगा। तो जीरो नंबर पेज मेरा ये वाला है पेज टेबल में। इससे मुझे ये पता कि जो फ्रेम नंबर जो मैं रेफर कर रहा हूँ वो नाइन नंबर है। सो गो टू नाइन नंबर फ्रेम, ठीक है। तो यहाँ पे मैं जा रहा हूँ नाइन नंबर फ्रेम में, और नाइन नंबर फ्रेम में जीरो नंबर बाइट को ही एक्सेस कर रहा हूँ। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ मेन मेमोरी का एड्रेस क्या हो गया, फ्रेम नंबर फॉलोड बाई डी बाइट का नंबर, ठीक है। तो डी जो है वो ये मेरा ऑफसेट है या बाइट का नंबर। सो 9.0 मेरा फिजिकल एड्रेस हो गया। तो जो 00 है जो मैंने क्या रेफर किया था, पेज नंबर जीरो का बाइट नंबर जीरो, ये मेरा लॉजिकल एड्रेस था, ठीक है। और जब मैंने पेज टेबल के थ्रू फाइंड कर लिया कि पेज नंबर जीरो किस फ्रेम में एडजस्टेड है, सो नाउ आई हैव द एड्रेस F, D means frame number, offset number. Offset वही है जो logical address में था, बस frame number change हुआ page number की जगह। तो ये मेरा physical address हो गया। This is the physical address. I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा थोड़ा बहुत। Similarly, let's say मैं execution कर रहा हूँ, और execution करने के दौरान मैं यहाँ पे 13th number instruction को मैं execute कर रहा हूँ। तो इसके लिए logical address क्या होगा आप बताएंगे मुझे? इंस्ट्रक्शन नंबर 13 के लिए लॉजिकल एड्रेस क्या होगा? लॉजिकल एड्रेस हम कैसे देंगे? पेज नंबर कॉमा ऑफसेट। पेज नंबर इज 3 एंड ऑफसेट इज 1। व्हाई ऑफसेट इज 1? इस पर्टिकुलर पेज के अंदर ये बाइट नंबर 0 है और ये बाइट नंबर 1 है, ये बाइट नंबर 2 है, बाइट नंबर 3 है। तो ऑफसेट ये 1 हो गया, 13 जो हमारी टारगेट बाइट है उसका ऑफसेट 1 हो गया। अच्छा, पेज नंबर 3 किस फ्रेम में गया है? Tell me, page number 3 किस फ्रेम में गया है? पेज टेबल को रेफर कीजिए या पेज मैप टेबल को रेफर कीजिए। अकॉर्डिंग टू द पेज मैप टेबल, वेयर हैज पेज नंबर 3 गॉन? नो वॉइस इज ऑडिबल टू मी। 7। पेज नंबर 3 के कोरस्पॉन्डिंग फ्रेम नंबर 7। तो मेरा फिजिकल एड्रेस में दो पार्ट होंगे, कौन कौन सा पार्ट? एक फ्रेम नंबर और एक ऑफसेट। ऑफसेट विल रिमेन सेम, फ्रेम नंबर इज नाउ 7। अगर हम देखें इसको ध्यान से तो 7 नंबर फ्रेम में अगर हम चले जाएं, बाइट नंबर 13 कौन सी है? सेकंड बाइट ही तो है। सेकंड बाइट मतलब पहले 0 बाइट फिर 1 बाइट, तो ऑफसेट यहाँ पे 1 है। तो माई पेज नंबर इज 3 एंड ऑफसेट इज 1 इन द लॉजिकल एड्रेस। इन द फिजिकल एड्रेस फ्रेम नंबर इज 7 एंड ऑफसेट इज सेम, ठीक है। अच्छा, थोड़ा सा और इसमें आपको जैसे डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स की या जो डीएलडी की आपकी नॉलेज है, डीएलडी तो आपने पढ़ा नहीं होगा सब्जेक्ट, सीओ पढ़ा होगा, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन पढ़ा होगा, यस और नो बताइएगा अगर मैं गलत हूं तो। एवरीवन प्लीज टेल मी, आपने सीओ पढ़ा है? यस सर। तो सीओ की थोड़ी सी नॉलेज आपको यहाँ पे अप्लाई करनी है, और अभी प्रीवियस टर्म्स पे भी हम लोग इस प्रॉब्लम को डिस्कस कर रहे थे, इस चीज को हम लोग डिस्कस कर रहे थे। क्या डिस्कस कर रहे थे? मान लीजिए कि आपके पास सारे ऑब्जर्वेशन इसी प्रॉब्लम के हिसाब से आप मुझे बताइएगा। आप मुझे ये बताइए कि इस गिवन प्रॉब्लम में प्रोसेस की साइज कितनी है? प्लीज टेल मी व्हाट इज द साइज ऑफ द प्रोसेस? 32 बाइट्स। ओनली वन एनिमेशन इज रिस्पॉन्डिंग, व्हाई आर द अदर्स नॉट रिस्पॉन्डिंग? व्हाट इज द साइज ऑफ द प्रोसेस? अनलेस यू ऑब्जर्व दिस यू विल नॉट बी एबल टू अंडरस्टैंड दिस। अनिमेश आप रिस्पॉन्ड नहीं करेंगे पूरी क्लास में, बताइए प्रोसेस की साइज कितनी है? यू ऑलरेडी हैव रिटन इट समवेयर। 32। 32 व्हाट? 32 बाइट्स। 32 बाइट। अच्छा, 32 बाइट में से एक बाइट को एक्सेस करने के लिए आपको कितने बिट की जरूरत पड़ेगी? 32 बाइट में से एक बाइट को एक्सेस करने के लिए आपको कितने बिट की जरूरत पड़ेगी? लेट्स सी, वी हैव 32 बाइट्स। प्रोसेस की जो साइज है वो है 32 बाइट, ठीक है। 32 बाइट में से एक बाइट को एक्सेस करना हो तो कितने बिट की जरूरत पड़ेगी? अभी हमने डिस्कस किया था ना कुछ दिन पहले, 32 को क्या हम 2^5 लिख सकते हैं? यस और नो? कैन आई राइट 32? 5 बिट की जरूरत पड़ेगी। हाँ, तो इसका मतलब 5 बिट की जरूरत पड़ेगी मुझे। तो 5 बिट का एड्रेस होगा किसी प्रोसेस में किसी बाइट को एक्सेस करने के लिए। इसका मतलब क्या है कि जो लॉजिकल एड्रेस है वो 5 बिट का होगा, ठीक है। जो लॉजिकल एड्रेस मेरा है वो 5 बिट का होने जा रहा है। अब इस 5 बिट में क्या क्या चीजें होंगी, थोड़ा सा छोटा ब्लॉक बनाता हूं।
अच्छा, एक पेज, टोटल नंबर ऑफ पेजेस कितने हैं यहाँ पे? प्लीज टेल मी हाउ मेनी पेजेस आर देयर, ये जो गिवन सर? प्रोसेस, उसमें नंबर ऑफ पेजेस एट कितने हैं? एट अभिषेक, आपके अलावा और कोई बताए मुझे, नंबर ऑफ पेजेस कितने हैं? एट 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 अच्छा, जो एट पेजेस हैं, उन एट पेजेस का नंबर कहाँ से कहाँ तक है? देखिए, हमने लिखा है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7। तो ये 7 पेजेस में से एक पेज को आइडेंटिफाई करने के लिए, या पेज का जो नंबर है वो कितने बिट का होगा, बाइनरी में कितने बिट का होगा? 7 को हम क्या लिखेंगे? 111 लिखेंगे ना? 6 को क्या लिखेंगे? 110 लिखेंगे? 5 को क्या लिखेंगे? 101 लिखेंगे, ठीक है? इसी तरह से 0 क्या लिखेंगे? 0000 लिखेंगे। तो 8 पेजेस में से एक पेज को अगर मुझे आइडेंटिफाई करना है, तो मुझे पेज नंबर देना होगा। पेज नंबर में कितनी बिट्स हैं? प्लीज रिस्पॉन्ड, केवल मैं अपनी तरफ से करूंगा तो आप इसको नहीं समझ पाएंगे। पेज नंबर कितने बिट का है बताइए? 3 3 बिट का है, ठीक है? 3 बिट का हमारा पेज नंबर है। मैंने आपको ये बताया था कि जब भी आपको किसी बाइट को रेफर करना होगा या किसी लॉजिकल एड्रेस को रेफर करना होगा, तो आप ऐसे देंगे पी कॉमा डी, ठीक है? अच्छा, अब आप मुझे बताइए कि एक एक पेज में कितने बाइट्स हैं? एक पेज में कितनी बाइट्स हैं? सर 4 4। अच्छा, 4 में से एक बाइट को अगर आपको रेफर करना हो, तो कितने बिट के एड्रेस की जरूरत है? कितने बिट की जरूरत है? 2 बिट। यस, 2 बिट की जरूरत है। तो जो 2 बिट मेरा है वो हो गया ऑफसेट। तो टोटल कितने बिट्स हो गए इसमें लॉजिकल एड्रेस में? 3 बिट का पेज नंबर और 2 बिट का ऑफसेट। इज इट सो और नॉट? 5 ही बिट तो मैंने निकाला था ना, प्रोसेस के साइज के हिसाब से मैंने निकाला था कि जो मेरा एड्रेस होगा वो एड्रेस 5 बिट का होगा। तो चूंकि 5 बिट का एड्रेस है, तो मैंने इसको 2 पार्ट में डिवाइड कर लिया है। पहला पार्ट मेरा पेज नंबर है और दूसरा पार्ट ऑफसेट है। तो पेज नंबर, क्योंकि 8 पेजेस हैं, इसलिए 3 बिट का पेज नंबर हो गया। ऑफसेट का क्या मतलब? वो प्रोसेस की, सॉरी, जो पेज की साइज है वो मुझे ऑफसेट बता रहा है। क्योंकि पेज की साइज 4 बाइट है, और 4 में से 1 बाइट को एक्सेस करने के लिए मुझे 2 बिट की जरूरत होगी। जैसे 4 ही बाइट है ना, पहली बाइट को 0 0 कहेंगे, दूसरी बाइट को 0 1, तीसरी बाइट को 1 0, और लास्ट बाइट को 1 1, ठीक है? तो 0 1 2 3 इसको कह लीजिए, 0 1 2 3 इसको कह लीजिए, सॉरी, ठीक है, 0 1 2 3 इसको कह लीजिए, 0 1 2 3 इसको कह लीजिए, 0 1 2 3 इसको कह लीजिए, 0 1 2 3, 0 1 2 3, 0 1 2 3, ठीक है? तो 2 बिट का मेरा ऑफसेट हो गया, तो लॉजिकल एड्रेस मेरा ऐसा हो गया। अच्छा, अब चलिए फिजिकल एड्रेस की बात करते हैं। फिजिकल एड्रेस के लिए मुझे देखना पड़ेगा कि नंबर ऑफ फ्रेम्स कितने हैं। मैंने अभी निकाला था थोड़ी देर पहले, टोटल नंबर ऑफ फ्रेम्स कितने हैं? जस्ट टेल मी, टोटल नंबर ऑफ फ्रेम्स कितने मेरे पास? 32 32, ठीक है? 32 फ्रेम्स में से एक फ्रेम को आइडेंटिफाई करने के लिए मुझे कितने बिट की जरूरत है? 32 फ्रेम्स में से एक फ्रेम का नंबर मुझे कितने बिट का मिले, एड्रेस कितने बिट का होगा? 5 बिट का होगा एड्रेस, यस, क्योंकि 32 को मैं क्या लिखूंगा? 2 रेस्ट टू द पावर 5। सो 5 बिट का मेरा 5 फ्रेम नंबर हो गया। ऑफसेट कितने बिट का है? ऑफसेट तो सेम होगा ना, जो जो पेज नंबर में ऑफसेट है वही फ्रेम नंबर के साथ ऑफसेट होगा, क्योंकि पेज की साइज सेम है फ्रेम की साइज के। तो 2 बिट का अगर ऑफसेट है पेज पेज में, तो वही ऑफसेट फ्रेम के साथ भी होगा। सो 2 बिट का मेरा सेम हो गया। सो टोटल ये कितने बिट्स हो गए? एड्रेस कितने बिट का हो गया? जस्ट टेल मी, 7 बिट का हो गया। अच्छा, टोटल आपकी फिजिकल मेमोरी या जो मेन मेमोरी थी वो कितने साइज की थी? चेक कीजिए, आपकी जो फिजिकल मेमोरी है वो कितने कितने साइज की थी? 128 बाइट की। 128 बाइट में एक बाइट को एक्सेस करने के लिए आपको कितने बिट के एड्रेस की जरूरत होगी? सर 7 7 7। फिजिकल एड्रेस में उतने बिट्स आए हैं? अभी भी हमने फिजिकल एड्रेस कैलकुलेट किया ना, तो उसमें कितने बिट्स आए हैं? 7 ही आए हैं। तो इसका मतलब मेरी कैलकुलेशन सही है? इज इट सो और नॉट? क्या मेरी कैलकुलेशन सही है? यस सर। ओके, चलिए एक चीज और, लास्ट चीज इससे रिलेटेड।
जिसका हम लोग न्यूमेरिकल पे स्विच करेंगे. मान लीजिए कि मुझे बाइट नंबर 23 को अभी एग्जीक्यूट कराना है, ठीक है. तो आप सभी लोग एक काम कीजिए कि 23 का बाइनरी इक्विवेलेंट फाइंड कीजिए अपने कॉपी पे. बाइट नंबर 23 मुझे एग्जीक्यूट करना है, तो 23 के लिए आप लोग बाइनरी इक्विवेलेंट फाइंड कीजिए तुरंत क्विकली. बाइट नंबर 23 सर 10111. और कोई बताए मुझे? यस सर 10111. कोई और? सर 10111. 10111. ओके, सो 10111 इज द इक्विवेलेंट ऑफ व्हिच बाइट? 23. Yes, yes, sir. ये एड्रेस कितने बिट का है? ये एड्रेस कितने बिट का है? इस 5 को 2 पार्ट में डिवाइड कर दो, 3 और 2. पहले 3 और उसके बाद 2. तो पहला जो 3 है 101, ये मुझे पेज नंबर बता रहा होगा, और जो लास्ट का 2 है ये मुझे फ्रेम, ये मुझे ऑफसेट बता रहा होगा. तो जरा चेक करो कि 23 कहाँ है प्रोसेस में. यहाँ है 23 प्रोसेस में. ये दिख रहा है 23 सभी को? यस सर. 23 का 23 किस पेज में है? बाइट नंबर 23 किस पेज में है? पेज नंबर क्या है इस 23 बाइट में? 5 है. तो 101 का बाइनरी इक्विवेलेंट, सॉरी डेसिमल इक्विवेलेंट क्या होता है? 5. अच्छा, ये जो लास्ट का 2 है ये मुझे बता रहा है 11. 11 का मतलब क्या है? 3. 11 को 3 तो लिखेंगे भाई. 11 का बाइनरी इक्विवेलेंट क्या होगा? 101 का बाइनरी इक्विवेलेंट 5 आ गया, तो पेज नंबर हो गया ये. 11 का बाइनरी इक्विवेलेंट 3. तो क्या ये थर्ड नंबर बाइट है 0123 के अकॉर्डिंग? है या नहीं है बताइए. यस सर है. 23 कौन सी बाइट है भाई? 0123 की काउंटिंग करोगे तो 3 आएगा ना यहाँ पे, तो ये मेरा ऑफसेट हो गया. तो किसी भी लॉजिकल एड्रेस को हम इस तरह से कन्वर्ट कर सकते हैं. अगर मुझे बताओ कि कितने बिट का पेज नंबर है, कितने बिट का ऑफसेट है, तो अकॉर्डिंगली हम इसको 20 से डिवाइड कर देंगे. अच्छा, मान लो कि मुझे फिजिकल एड्रेस निकालना है, तो फिजिकल एड्रेस के लिए मुझे क्या जरूरत पड़ेगी? फ्रेम नंबर की जरूरत पड़ेगी, है ना? फ्रेम नंबर की मुझे जरूरत पड़ेगी. तो जरा बताओ कि ये 5 नंबर फ्रेम किस फ्रेम, 5 नंबर पेज किस फ्रेम में गया है? चेक कीजिए पेज टेबल के हिसाब से कि ये 5 नंबर जो पेज है वो किस फ्रेम में गया है. टुडे आई एम नॉट रिसीविंग एनी रिस्पांस फ्रॉम द गर्ल्स. 1. ये 5 नंबर फ्रेम किस, 5 नंबर पेज किस फ्रेम में गया है? पेज टेबल को रेफर कीजिए या पेज मैप टेबल को. सर 1 है. ये 1 हमें, ये 1 निकल के आ रहा है. अच्छा, ये फ्रेम नंबर है. फ्रेम नंबर को हमें कितने बिट में रिप्रेजेंट करना है पर्टिकुलर सिनेरियो के लिए बताइए? पर्टिकुलर सिनेरियो के लिए 5 बिट पे रिप्रेजेंट करना है. तो 1 को 5 बिट में कैसे रिप्रेजेंट किया जाएगा? विल दिस बी 0 0 0 0 1? सही है गलत? 1 को 5 बिट में ऐसे रिप्रेजेंट किया जा सकता है. अच्छा, ऑफसेट क्या है? ऑफसेट इज 3. सो ऑफसेट को ऐसे लिख दीजिए. तो जो आपका फिजिकल एड्रेस हुआ वो क्या हुआ? 0 0 0 0 0 0 0 0 1 1 1, है ना? अच्छा, जरा एक चीज चेक करो कि ये 1 1 1 का इक्विवेलेंट क्या होगा, बताओ. 1 1 1 का 0 0 0 फिर 1 1 1, यही तो हुआ एड्रेस. फिजिकल एड्रेस हमने कॉन्कैटिनेट कर दिया, जो फ्रेम नंबर है उसको हमने ऑफसेट के साथ कॉन्कैटिनेट कर दिया. 1 1 1 का डेसिमल इक्विवेलेंट क्या होगा? 7 होगा. अच्छा, जरा फिजिकल मेमोरी में जाओ और बाइट नंबर 7 देखो कहाँ होगा. काउंटिंग करो 0 1 2 3 4 5 6 7. क्या 7 नंबर बाइट 23 है?
चेक करो। यस सर। 23 को ही आप रेफर कर रहे थे, है ना? 23 को ही आप रेफर कर रहे थे, तो आपने इस तरह से लॉजिकल एड्रेस से फिजिकल एड्रेस फाइंड कर लिया। अब थोड़ा आते हैं इसमें, ये सब चीजें जो आप पढ़ चुके हैं वही हैं। पेज नंबर में जो हमारा एड्रेस गिवन है, जो सीपीयू एड्रेस देता है, उस एड्रेस को क्या कहते हैं बताइए? व्हेन सीपीयू इश्यूज द एड्रेस, दैट एड्रेस इज कॉल्ड लॉजिकल एड्रेस। इज इट सो ऑर नॉट? लॉजिकल एड्रेस हैज हाउ मेनी पार्ट्स, और लॉजिकल एड्रेस इज डिवाइडेड इन हाउ मेनी पार्ट्स? वी जस्ट हैव कंक्लूडेड अकॉर्डिंग टू दिस एग्जांपल। Logical address is divided in two parts. One is page number and other one is the page offset. Okay? Page number and page offset. This logical address is converted to the physical address. The physical address again has two parts. So what are those two parts? First one is the frame number. And the second one is the offset. The offset remains the same. The offset provided in the page, the logical addresses remains same in the physical address as well. We just have to map this page number to the frame number, and this mapping is done according to the page map table or the page table. Sometimes we call this a page table, sometimes we call this a page map table also. So CPU is issuing a logical address. The logical address has two parts, P and D, process number and offset. According to the process number, we find out the frame number from the page map table. Now we are obtaining the physical address. The physical address is containing two parts. One is the frame number, and the offset remains same as that of the logical address. We concatenate frame number with the offset, and this actually is telling us the physical address. Ye diagram clear hai sabhi ko? To how many of you this diagram is clear? Please raise your hands. Only 17 students, 27, 31. Is there anyone jisko ye diagram na samajh mein aa raha ho? Please imandari se bataiye, kya ye diagram samajh mein nahi aa raha hai aap mein se kisko? Theek hai, in case this is clear, we can move ahead. Now this is once again the same thing that we have actually done with the diagram. लॉजिकल मेमोरी है, लॉजिकल मेमोरी है का मतलब पेज, सॉरी प्रोसेस है मेरे पास। फिर फिजिकल मेमोरी का मतलब मेन मेमोरी है, तो लॉजिकल मेमोरी को हम मेन मेमोरी के साथ मैप करते हैं। मैपिंग के लिए कौन सी टेबल मेरे पास है? पेज टेबल या पेज मैप टेबल है, ठीक है? अच्छा, अब थोड़ा सा और इस टेबल के हिसाब से एक चीज जाननी है। इस टेबल के हिसाब से क्या है कि इस टेबल में एंट्रीज है, पहली रो में 1 है, दूसरी रो में 4 है, तीसरी रो में 3 है, और चौथी रो में 7 है। ये क्यों है? क्योंकि पेज नंबर 0 मेरा 1 नंबर फ्रेम में गया, पेज नंबर 1 मेरा 4 नंबर फ्रेम में गया, पेज नंबर 2 मेरा 3 नंबर फ्रेम में गया, और पेज नंबर 3 7 नंबर फ्रेम में गया। अकॉर्डिंगली मेरे पास इस टेबल में 4 एंट्री है, 1, 4, 3, 7। और अगर मैं इस रो नंबर को सिंपली ये मानूं कि ये टेबल में स्टोर नहीं है, बल्कि रो नंबर हम बाय डिफॉल्ट ले सकते हैं, तो उस केस में पेज टेबल में केवल एक ही एंट्री होगी, दैट विल बी फ्रेम नंबर। फिर से समझिए मैं आपको क्या बता रहा हूं कि पेज नंबर 0 को हम रेफर कर रहे हैं, ओके? तो पेज नंबर 0, अगर मैं मान लूं कि ये जो पेज टेबल है वो 100 एड्रेस से स्टार्ट हो रहा है, तो पेज नंबर 0 की एंट्री 100+0 पे होगी, पेज नंबर 1 की एंट्री 100+1 एड्रेस पे होगी, पेज नंबर 2 की एंट्री 100+2 एड्रेस पे होगी, और पेज नंबर 3 की जो एंट्री होगी वो 100+3 एड्रेस पे होगी। ओके, नहीं समझ में आया तो भी आप आगे समझ जाएंगे इसको। दिस इज एक्चुअली द क्वेश्चंस, अगर दीज आर एक्चुअली द क्वेश्चंस, ये जो लिखा हुआ है इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस, कौन कौन से क्वेश्चंस हैं? ये क्वेश्चन नंबर 1 है, क्वेश्चन नंबर 2 है, क्वेश्चन नंबर 3 है, क्वेश्चन नंबर 4 है, क्वेश्चन नंबर 5 है, और क्वेश्चन नंबर 6 है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, मोबाइल पे आप हैं तो मोबाइल से ले लीजिए स्क्रीनशॉट, जो लोग सिस्टम पे वर्क कर रहे हैं वो प्रिंट स्क्रीन से इसका स्क्रीनशॉट लेके अपने सिस्टम में सेव कर लीजिए, ठीक है? कैसे सेव होगा? प्रिंट स्क्रीन से। कोई बताया और दूसरे को? प्रिंट स्क्रीन लेने के बाद हम क्या करते हैं अगर हमें सेव करना हो तो? फिर से
विंडोज बटन प्लस प्रिंट हाँ विंडोज प्रिंट ठीक है प्रिंट स्क्रीन करके देन आप स्टोर कहाँ करेंगे इसको कैसे स्टोर करेंगे पेंट ब्रश ओपन कर लीजिए वर्ड डॉक्यूमेंट में कर लेंगे हाँ वर्ड डॉक्यूमेंट में कर लीजिए या फिर क्या कीजिए कि पेंट पे चले जाइए और पेंट पे पेस्ट कर दीजिए देन फाइल सेव कर दीजिए कर लिया आपने सभी ने ये काम जो लोग मोबाइल पर वर्क कर रहे हैं उनको स्क्रीनशॉट लेना आता होगा वो आपने कर लिया इसको क्योंकि करने के बाद क्या है कि आगे आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना है ना तो चलिए पहला क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ कि कैसे सॉल्व होगा बाकी के क्वेश्चन आप सॉल्व करेंगे यहाँ पे पहली रो में जो इन्फॉर्मेशन है वो एक क्वेश्चन बता रहा है द फर्स्ट क्वेश्चन इज टेलिंग यू दैट द लॉजिकल एड्रेस स्पेस इज ऑफ 128 KB सो व्हेनेवर वी आर रेफरिंग टू द लॉजिकल एड्रेस स्पेस दैट मींस दिस एक्चुअली इज टेलिंग अस द प्रोसेस एंड द प्रोसेस साइज सो व्हाट इज द प्रोसेस साइज हियर If you were able to understand this, what is the process size? 7. Process size is 128 kilobyte. Okay. Physical address space. PAS means physical address space. LAS means logical address space. PAS means physical address space. So the logical address space is referring to the process and the physical address space is referring to the main memory. Okay, so 128 is the size of the main memory also. Here you can see that the size of the process is same as the size of the main memory. The size of the main memory is also 128 kilobyte. Now what is being asked to us? We have been asked about the logical address, physical address, page offset, number of pages, number of frames, page table entry and page table size. ठीक है पेज टेबल एंट्री एंड पेज टेबल साइज ओके आई लेट यू नो दैट व्हाट इज एक्चुअली द पेज टेबल एंट्री एंड पेज टेबल साइज फर्स्ट हम एक इंफॉर्मेशन और गिवन है वो पेज साइज है ठीक है पेज की साइज मुझे गिवन है व्हाट इज द साइज ऑफ द पेज या द पेज साइज इज 4 KB एक एक करके सारी इंफॉर्मेशन निकालते हैं सबसे पहले मुझे बताइए कि प्रोसेस को अगर प्रोसेस मेरा 128 किलोबाइट का है तो 128 किलोबाइट में से एक बाइट को एक्सेस करने के लिए मुझे कितने बिट की जरूरत पड़ेगी 128 किलोबाइट का मेरा प्रोसेस है इसमें से एक बाइट को एक्सेस करने के लिए गलत है 7 7 इज रॉन्ग 17 यस दिस विल बी 17 व्हाई 17 128 इनटू 1024 bytes क्योंकि हम किलोबाइट के साथ रेफर कर रहे हैं सो दिस इज 2^7 into 2^10 सो दिस एक्चुअली इज इक्वल टू 2^17 सो द लॉजिकल एड्रेस कंटेन्स 17 बिट्स इज दैट सो नॉट लॉजिकल एड्रेस का क्या मतलब है प्रोसेस की बाइट 128 किलोबाइट में से एक बाइट को एक्सेस करना है तो 17 बिट की जरूरत पड़ेगी सिमिलरली व्हाट विल बी द फिजिकल एड्रेस साइज ऑफ फिजिकल एड्रेस द फिजिकल मेमोरी इज ऑफ 128 किलोबाइट आउट ऑफ 128 किलोबाइट इफ आई वांट टू रेफर टू सिंगल बाइट देन क्या होगा फिजिकल एड्रेस का साइज एड्रेस कितने बिट का होगा लेंथ कितने लोग को ये बात समझ में आ गई रेज योर हैंड्स लॉजिकल एड्रेस और फिजिकल एड्रेस की साइज आगे का क्वेश्चन तभी सॉल्व करेंगे जब आपको समझ में आ गया क्लास में 29 स्टूडेंट्स को क्यों समझ में आया है 31 डोंट बी लेजी समझ में आया तो यस नहीं आया तो नो देयर इज नथिंग इन बिटवीन ओके चलिए अब हमें पेज हमें ये फाइंड करना है कि टोटल नंबर ऑफ पेजेस कितने हैं हमारे सिस्टम में क्या आप बता सकते हैं आंसर एक पेज की साइज 4 KB है ठीक है एक पेज की साइज कितनी है 4 KB है तो टोटल नंबर ऑफ पेजेस कितने होंगे 128 किलोबाइट हमारी पूरी मेमोरी सॉरी पूरा प्रोसेस है और एक पेज 4 KB का है एक पेज 4 KB का है तो टोटल पेजेस कितने हो गए डिवाइड कर दीजिए 4 KB से तो 32 पेजेस हो गए सो पेज नंबर ऑफ पेजेस हमारे 32
अच्छा नंबर ऑफ फ्रेम्स कितने होंगे, नंबर ऑफ फ्रेम्स कितने होंगे भाई, जो पेज की साइज है वही फ्रेम की साइज है। 128 किलोबाइट का मेन मेमोरी है और 4 किलोबाइट का एक फ्रेम होगा, सो टोटल फ्रेम्स भी 32 होंगे, करेक्ट और नॉट? टोटल फ्रेम्स कितने होंगे, 32 होंगे। 128 किलोबाइट को जब आप 4 किलोबाइट से डिवाइड करेंगे ठीक है, तो इसमें 32 आ जाएगा फिगर, करेक्ट? करेक्ट और नॉट स्टूडेंट्स? No responses? Yes, sir. Okay. Now page offset की बात करते हैं। Page offset का क्या मतलब है? मेरा logical address है, ठीक है? और logical address कितने bit का है? Please tell me. 17 bit का logical address है। अभी भी हमने निकाला है। Table में भी entry कर दी है। इसमें दो parts होंगे। एक part होगा page number और एक होगा offset, ठीक है? पेज नंबर, टोटल पेजेस कितने हैं, हाउ मेनी टोटल पेजेस आर देयर? 32 हमने निकाला है नंबर ऑफ पेजेस। 32 पेज में से एक पेज को रेफर करने के लिए मुझे कितने बिट की जरूरत पड़ेगी, प्लीज टेल मी। 32 पेज में से एक पेज को रेफर करने के लिए मुझे कितने बिट के एड्रेस की जरूरत पड़ेगी, 5। ओके, तो ऑफसेट कितने बिट का हो गया, 12 बिट का हुआ कि नहीं? 17 में से 5 माइनस कर दे तो 12 हो जाएगा। इसको हम दूसरे तरीके से भी निकाल सकते हैं। पेज ऑफसेट कैसे निकलता है, पेज की साइज से। तो पेज की साइज है 4 किलोबाइट, 4 किलोबाइट को हम क्या लिख सकते हैं, 4 × 1024, मतलब 2^12। तो एक पेज में 2^12 बाइट है, इसमें एक बाइट को रेफर करने के लिए 12 बिट के एड्रेस की जरूरत पड़ेगी। तो दोनों तरीके से मैंने निकाल दिया, तो पेज ऑफसेट इज ऑफ 12 बिट, करेक्ट? पेज ऑफसेट मैंने 12 बिट का निकाल दिया, ओके ओके और नॉट? चलिए अब निकालते हैं पेज टेबल एंट्री। एक पेज टेबल एंट्री, अच्छा हर पेज टेबल में क्या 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 चीजें होने वाली है। अभी अभी हमने आपको बताया कि आप केवल फ्रेम नंबर रखो, रो नंबर डायरेक्टली आपको बताएगा पेज नंबर। आप मुझे एक बात बताइए कि फ्रेम नंबर कितने बिट का है, बताइए फ्रेम नंबर कितने बिट का है? 5। अगर फ्रेम का, अगर टोटल नंबर ऑफ फ्रेम्स 32 है तो एक फ्रेम को रेफर करने के लिए 5 बिट की जरूरत पड़ेगी मुझे। तो 5 बिट पहले पेज के लिए, 5 बिट दूसरे पेज के लिए, 5 बिट तीसरे पेज के लिए, एंड सो ऑन सो फोर्थ। टोटल नंबर ऑफ पेजेस कितने हैं, अभी भी निकाला, देखिए टोटल नंबर ऑफ पेजेस हैं 32। सो 32 पेज के लिए, सभी पेज के लिए फ्रेम नंबर मुझे निकालना है। सो इस टेबल में जो एंट्रीज होंगी वो 32 होंगी और हर एंट्री जो है वो 5 बिट की है, ठीक है? हर एंट्री 5 बिट की है, 5 बिट की है। तो इसका मतलब 160 बिट, सॉरी पेज टेबल एंट्री 5 बिट का हो गया और पेज टेबल की साइज कितना हो गया, 160 बिट।